The Lake Isle of Innisfree is a poem by William Butler Yeats. W.B. Yeats भी कहते हैं इन्हें शॉर्ट में. तो पोएम है वो पोएट की इस डिज़ायर को एक्सप्लोर करती है कि वो एक कितना दिल से चाहते हैं कि एक पीसफुल एनवायरनमेंट में नेचर की गोद में वो जाके रह पाएं. I will arise and go now, and go to Innisfree, and a small cabin built there, of clay and wattles made. 9 bean rows will I have there, a hive for the honey bee, and live alone in the bee loud glade. एक्चुअली इस टाइम पे पोइट जो हैं क्राउडेड सिटी में खड़े हैं जहाँ आसपास बहुत शोर है इंडस्ट्रीज़ का हॉर्न्स का. उस शोर में उस पॉल्यूशन में जहाँ नेचर नहीं है वो लॉन्ग करते हैं, डिज़ायर करते हैं कि काश वो इस जगह पे होते. और वो कहते हैं कि अब मैं उठूँगा और जाऊँगा, इनिसफ्री जाऊँगा, वहाँ जाके अपने लिए एक छोटा सा कैबिन बनाऊँगा ऑफ क्ले एंड वेटल्स. क्ले से और ट्विग्स से, टहनियों से बनाऊँगा. एंड वहाँ पे मैं 9 रोज़ में बीन ग्रो करूँगा अपने लिए और हनी बीज़ को रियर करूँगा. एक हाइव बनाऊँगा जिसमें हनी बीज़ रहेंगे. एंड लिव अलोन इन द बी लाउड ग्लेड, और वहाँ अकेले रहूँगा जहाँ पे बीज़ का बजिंग साउंड, एक म्यूज़िकल साउंड मुझे सुनाई देगा. एंड आई शैल हैव सम पीस देयर, फॉर पीस कम्स ड्रॉपिंग स्लो, dropping from the wheels of the morning to where the cricket sings. Their midnights all a glimmer, and noon a purple glow, and evenings full of the linnet's wing. और वहाँ जाके तब मुझे कुछ शांति मिलेगी, क्योंकि जो शांति है वो धीरे धीरे छन छन कर आती है. सुबह की ओस की बूंदों से छन छन के आएगी. तो क्रिकेट के सिंग्स, झिंगुर के गानों में, जहाँ रात तारों से चमकती हुई भरी हुई होगी, मिडनाइट्स यानी आधी रात को जब ऑल अ ग्लिमर, सब चमक रहा होगा. किससे चमक रहा होगा? तो चारों की स्टार्स की शाइनिंग से, ग्लिटरिंग से. एंड नून अ पर्पल ग्लो, और दोपहर जो होगी वो बहुत चमकदार होगी. एंड इवनिंग्स फुल ऑफ द लिनेट्स विंग्स. लिनेट बर्ड का नेम है. तो इवनिंग में जो लिनेट्स के विंग्स फड़फड़ाने की वजह से जो म्यूज़िक क्रिएट होगा, उन सब से मुझे मेरे मन को शांति मिलेगी. आई विल अराइज एंड गो नाउ, फॉर ऑलवेज नाइट एंड डे. अब मैं उठूँगा और चला जाऊँगा यहाँ से हमेशा, दिन और रात के लिए. आई हेयर द लेक वाटर लैपिंग विथ लो साउंड्स बाय द शोर. तब मुझे वहाँ पे लेक वाटर की आवाज़ सुनाई देगी जो किनारों से टकराने, जब पानी जो है नदी के किनारों से या झरने के किनारे से टकराता है, पानी के बहने की जो आवाज़ आती है वो मैं उसे सुन पाऊँगा. While I stand on the roadway or on the pavement grey, I hear it in the deep heart's core. जो कि मैं अब अपने दिल की गहराइयों में सुनता हूँ, जबकि मैं यहाँ इस रोडवे पे, इस पेवमेंट पे खड़ा हूँ. मेरे दिल की गहराइयों में उन आवाज़ों को मैं सुन सकता हूँ. तो वो अब मैं वहाँ जाकर, इनिसफ्री में जाकर सचमुच सुनूँगा. स्टूडेंट्स, यहाँ पे फर्स्ट स्टेंजा में ला फोर्थ लाइन, लिव अलोन इन द बी लाउड ग्लेड, इसमें आप देख सकते हैं कि ल साउंड यानी जो कि कॉन्सोनेंट है उसका रिपीटेशन आ रहा है, इसलिए यहाँ पे कॉन्सोनेंस है. सम पीस देयर, फॉर पीस कम्स ड्रॉपिंग स्लो. यहाँ पे ई साउंड का रिपीटेशन है, इसलिए इस सेंटेंस में एजोनेंस है. अगेन पर्पल ग्लो में कॉन्सोनेंस है. आई हियर द लेक वाटर लैपिंग विथ लो साउंड्स. ल साउंड की रिपीटेशन हो रही है. अगेन यहाँ पे कॉन्सोनेंस है. ये पोएम एक लिरिक है, यानी एक म्यूजिकल पोएम है.
थैंक यू।